इसकी आंख बंद है, चुपके से निकल जाता हूँ। मेन डोर लॉक है, चाबी पास है मेरे। मेरा दुख कभी खत्म क्यों नहीं होता? सिर्फ भाग ही तो जाना चाहता था, इतना मारने की क्या जरूरत थी? ओह, चुड़ैल अभी पीछे आ रही है। कल्लू तू मुझे बचा ले, चंपा पागल हो गई। किधर गया ये? भाग भाग। ये शाम क्या प्लान है आज? अकेली लड़की और सुनसान सड़क? अम्मी जान कहती थी स्टाइल में रहने का। फरिश्ता और रिश्ता कभी भी आ सकता है। चलो